तो हेलो गाइस, आपको बताया था हमारे भी में बारिश हो रही है। इसका पार्ट 2 देखते हैं, ये एंड पार्ट है। तो देख सकते हो गाइस, ये बच्चे साइकिल चला रहे हैं, वो मैंने बताया था। ये देखो गाइस, एक और न्यू बच्चा आ गया है। देख सकते हो गाइस, ये टिक्का लेके भाग रहा है गाइस, नकली का बच्चा है गाइस। कुत्ते फिर रहे हैं, देखो गाइस, बारिश में कुत्ते भी नहा रहे हैं गाइस, देख सकते हो। और ये खड़ी गाइस मेरी फ्रेंड स्वाति, वो आपको दिखाया था मेरी कार। ये है गाइस हमारा घर, ये है गाइस हमारा घर, देख सकते हो गाइस। बारिश थोड़ी थोड़ी रुक गई है, वो देख सकते हो गाइस। तो दो फ्रेंड है मेरी, एक का नाम है गोल्डन, एक का नाम है स्वाति। ये गाइस कुत्ते फिर रहे हैं, कुत्ते का बच्चा था गाइस, पता नहीं कहाँ आ गया है। देखो साइकिल के पीछे लड़ रहे हैं गाइस, देख सकते हो गाइस। तो ये एंड पर था, बस मिलते हैं, बाय।